Deep breath. Relax. Relax. Deep breath. फिर कैसा लग रहा है देखो तो नेक का लाइफ रिलैक्स डीप ब्रीथ रिलैक्स हाँ इसलिए बोले कि मतलब देखो तो देखो तुम लोग हाँ एक्सटेंड होगा ये टाइटनेस का पूरा धरी के पूरा पूरा कम है ଏବେ କମ୍ ହେଇଛି ବହୁତ କମ୍ ହେଇଛି ଭଲ ଫିଲ୍ डीप ब्रीथ छोड़ो ये बोले भागी वाला ठीक है डीप ब्रीथ रिलैक्स छोड़ो रिलैक्स क्या हुआ? डरने कुछ नहीं डरने की बात हम दैट इज ओनली एडजस्टमेंट ना सॉफ्ट हाँ छोड़ दो गिला छोड़ दो कुछ नहीं होगा ढीला बिल्कुल छोड़ दो ढीला छोड़ दीजिए डीप ब्रीथ करो ना छोड़ो मुझे तो रोटी लगी हाँ ओके अभी breathe. गुड ये केमती लागे नहीं क्लियर ना हो तो इधर कहीं ना बोला चेयर रखा है हाँ ठीक है बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक है डीप ब्रीथ छोड़ो ठीक है जी डीप ब्रीथ छोड़ो